अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं माजिद जहांगीर, आप देख रहे हैं अनबॉक्सिंग टेक गुरु व्यूअर्स। आज हम आपके लिए एक नया प्रोडक्ट लेके आए एफोटेक, जो बहुत बड़ा ब्रांड था जिसकी हमसे आप एक दो वीडियो पहले भी मैं बना चुका हूँ एफोटेक के हवाले से, जिनके ब्रांड से ब्लडी के बारे में। आज उसी ब्लडी का हम आपको एक कीबोर्ड लेके आए, जो कीबोर्ड बहुत ही लाजवाब आपको RGB लाइट के साथ लॉन्च किया गया, जिसमें नियॉन इफेक्ट्स भी हैं और एल्यूमिनियम फिनिशिंग में डिजाइन किया गया और बहुत ही सॉफ्ट इसके साथ लॉन्च किया गया। जब आप इसको यूज करेंगे तो आपको यूज करने का तभी मजा जाके आएगा। नॉर्मल कीबोर्ड्स आपको पता है उसको बड़ी जोर लगानी पड़ती है फिंगर्स की, और लिखते लिखते आपको थक भी जाते हैं, लेकिन इन कीबोर्ड्स को यूज करते हुए आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। आपकी ख्वाहिश होगी कि इसमें लगा रहूं और काम करता रहूं, उसको टाइपिंग में अपनी जारी रखूं। उसी ब्रांड जिस ब्रांड की हम बात करें, इसकी फिनिशिंग आपको सामने इसकी आउटर पैकेजिंग नजर है। B760 मॉडल नंबर है, B760 आपको मॉडल नंबर आपको नजर आ रहा है। RGB नियॉन इफेक्ट के साथ लॉन्च किया गया है, बहुत ही जबरदस्त क्वालिटी का ब्रांड है। इस ब्रांड के बारे में अगर मैं कुछ भी कहूँ तो कम ही होगा, क्योंकि एफोटेक एक बहुत ही मशहूर ब्रांड है। ये उनकी एक प्रोडक्ट है जो आगे जो साइकिल डिवाइड हो जाती है, जिसमें ब्लडिंग का बहुत आउटस्टैंडिंग चलते जा रहा है। और ब्लडिंग में कीबोर्ड्स भी है, हेडफोन्स भी है, माउस भी है। आइए इसकी तरह अनबॉक्सिंग करते हैं ताकि मैं आपको दिखा सकूँ ये नियॉन इफेक्ट और RGB लाइट के साथ लॉन्च किया हुआ एल्यूमिनियम फिनिशिंग में ये कीबोर्ड कैसा है। जी बस मैं चलता हूँ जरा इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ। इस हम इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। जी मैं इसका बॉक्स खोलने जा रहा हूँ और इस प्रोडक्ट को बाहर निकाल के देखने के इसमें क्या क्या दी। ये प्रोडक्ट की पैकेजिंग ऑलरेडी प्रोडक्ट के बारे में काफ़ी कुछ बता देती है, क्योंकि बहुत ही लाजवाब पैकेजिंग डिज़ाइन की गई है। ये चीज़ें इसमें से निकाल के प्रोडक्ट को बाहर निकालते हैं। जी वर्जिया हमारा प्रोडक्ट है, जिसको मैं निकाल चुका हूँ, आपको नज़र आ रहा है। इसके अलावा मैं इसमें देखूँ और क्या क्या चीज़ें। यूज़र मैनुअल दिया गया है, आप इसको रीड कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तमाम इसमें तमाम वॉल्यूम्स के बारे में जो इसमें RGB लाइट्स हैं उसको आप कैसे याद करेंगे। RGB लाइट्स में आपसे पहले कीबोर्ड HP का आपसे डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें आपने FN यानी जो फंक्शन का बटन होता है उसको आपने प्रेस रखने के साथ तमाम बटन वन बाय वन क्लिक करते हैं, तो उसमें मुख्तलिफ किस्म की जो RGB लाइट्स की मूवमेंट्स होंगी वो आपको वन बाय वन नजर आएंगी। वो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं मुख्तलिफ किस्म के फंक्शन। किसी एक की को भी ऑन कर सकते हैं या पूरे कीबोर्ड पर भी आप उस लाइट को मूव कर सकते हैं। तो यूज़र मैनुअल था। इसके अलावा बॉक्स में जरा साइड पे कर दो। इसके अलावा ये देखें, इसमें आपको एक्स्ट्रा कीज दी गई है जो आपको नजर आ रही है, बटन्स दी गई हैं, आप इसको यूज कर सकते हैं, लगा सकते हैं। मैं जरा खोल दूँ इसको, थोड़ा सा आपको दिखा दूँ। जी वो जैसे वीडियो देख रहे हैं आपको नजर आ रही है, आप इसको लगा सकते हैं। अगर कोई लेट सपोज आपको कोई बटन खराब हो जाता है या फिर उसमें कोई मसला आ जाता है, आप इसको चेंज कर सकते हैं इजीली अपडेट करते। और चेंज करने के लिए आपको उसके साथ डिवाइस दी गई है, आप इसके थ्रू आप इसको चेंज कर सकते हैं। मैं भी जरा ट्राई कर लूँ कि इसको हम इसको यूज करना चाहें तो कैसे यूज कर सकते हैं। ये देखें बड़ा सिंपल है। ये मैंने क्लिक किया, इसको अंदर जाके पुश किया तो ऊपर की जब जैसे मैंने उठाया तो ये खुद ब खुद निकल आया। अगर आप इसको मैं चेंज करना चाहूँ तो आप इसको इजीली चेंज कर सकते हैं। ये आप दूसरी बटन ले लें और इस पर आप इजीली इसको लगा सकते हैं। थोड़ा सा आप प्रेस करेंगे, ये देखें इसको तो बटन लग चुका है इसमें। इसमें भी ये मोमेंट आपको RGB लाइट की नजर आएंगी। इन बटन की भी इसी तरह की फिनिशिंग बनाई गई कि इसमें भी आपको RGB की लाइट्स जो होगी उसकी आउटर आपको लुक नजर आएगी। चलिए मैं मतलब कीबोर्ड के बारे में बात करूँ। इसके आपको केबल देख रहे हैं, केबल की क्वालिटी बड़ी ज़बरदस्त है। इसमें ब्लडी का लोगो बना हुआ है। आपको मैं थोड़ा सा कैमरा में जूम करूँ ताकि आपको नजर आ सके। इसके ऊपर टॉप पे आप देख रहे हैं जो रेड एरिया आपको नजर आ रहा है, इसमें ब्लडी का लोगो बना हुआ है। और ये ऊपर इसकी USB केबल है, बहुत अच्छी केबल बनाई गई है, ब्रेडेड केबल है, बहुत ज़बरदस्त फिनिशिंग के साथ डिज़ाइन की गई है। अब मैं कीबोर्ड की बात करता हूँ। कीबोर्ड की आउटर लुक अगर आप देख रहे हैं तो ये एल्यूमिनियम फिनिशिंग में दी गई, जो आपको नजर आ रही है एल्यूमिनियम फिनिशिंग में दी गई है, बहुत ही स्मूथ और बहुत ही अच्छा मजे की बात है कि वाटर रेजिस्ट भी है। वाटर प्रूफ मैं नहीं कहूँगा, वाटर रेजिस्ट है, क्योंकि इसमें अगर पानी का लेट सपोज आप यूज़ कर रहे हो, कोई गिलास वगैरह आपके करीब पड़ा और खुदा न खास्ता गिर भी जाता है तो नीचे की तरफ इसमें ये होल आपको नजर आने दिए गए, तो इससे फौरन पानी मूव कर जाता है, आपके कीबोर्ड को डैमेज होने से बच जाता है। तो ये वाटर रेजिस्ट किसी हद तक इन्होंने बनाया और बहुत ही अच्छी फीचर है ये इसकी। इसके अलावा मैंने इसकी जो मेन फीचर है वो यही था B760 का, कि ये इसकी जितनी भी लाइट्स आपको नजर आ रही हैं, ये बैक साइड से आपको नीचे से देखें, बेस से आपको नजर आएंगी, इसमें ये सारी लाइटें मूव कर रही हैं जब ये ऑन होता है। इस वक्त मेरे पास अभी ऑन नहीं कर रहा, मैं आपको सिर्फ इसकी मैं फीचर बता रहा हूँ। इंशाल्लाह इसकी मैं जब नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको इसकी RGB लाइट्स तमाम फीचर्स के साथ साथ दिखाऊंगा। तो ये तमाम RGB के साथ लॉन्च किया गया है, जिसकी इसकी फिनिशिंग अगर बॉक्स पे आप देखें, ये मुख्तलिफ कलर्स इस पर दिए गए आपको नजर आ रहे हैं। यही तमाम कलर्स होते हैं जिस तरह HP ने लॉन्च किया था। HP के प्रोडक्ट में एज इट इज ये सारी चीज़ें दी गई थी। जी बस एक बार फिर मैं आपको कहूँगा जो हमारे स्पॉन्सर है XP कंप्यूटर्स और करने साहब, ये प्रोडक्ट्स में उन्होंने हमें स्पॉन्सर किए, उन्होंने दिए। इसमें जो मैं वीडियोस आपके सामने लेके आ रहा हूँ, ब्लडी और एफोटेक्स में वो डील करते हैं, तो ये प्रोडक्ट उन्होंने मुझे दिए, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। उन्होंने प्रोडक्ट हमें प्रोवाइड किया और उनकी जो XP कंप्यूटर की शॉप है वहाँ से आपको ये प्रोडक्ट अवेलेबल हो सकती है। आज मैं प्राइस के बारे में शुरू में बता देता हूँ, दरमियान में बल्कि आखिर में जाने से पहले बता दूँ, जो हमारे सब्सक्राइबर्स होंगे उनके लिए इस प्रोडक्ट की प्राइस होगी 6500 और ये प्रोडक्ट आप XP कंप्यूटर जुल्करनैन साहब से भी परचेज कर सकते हैं। ये उनकी शॉप है।
इसके अलावा अगर आप मैं कीबोर्ड्स की तरफ आपको थोड़ी सी आउटर वो दिखा दूँ, बटन की फिनिशिंग दिखाऊँ कि बटन की आप देखें कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की स्मूथ, बहुत ही सॉफ्ट, जितने सॉफ्ट कीबोर्ड आपने शायद ही कहीं देखे हो। जो A4 लॉन्च किए हैं ब्लेडी के नाम प्रोडक्ट के नाम से, या HP ने लॉन्च किए थे, इससे पहले हमने HP का भी प्रोडक्ट किया था। तो ये इस प्रोडक्ट की खासूसियत थी जो मैंने आपके सामने लेके आऊँ। ये इसका मैनुअल है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इंस्टॉलेशन कर सकते हैं, उसमें तमाम फीचर इसके लिखे हैं। फिर मैनुअल में बेसिकली और कुछ नहीं दिया गया, आपको यही बताया गया फंक्शन की के साथ डिसेबल विंडोज कीज हो गया, लाइटिंग ऑन ऑफ कर सकते हैं, लाइटिंग ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, और मैक्रो प्रोफाइल या वॉल्यूम म्यूट वगैरह के ऑप्शन के साथ फंक्शन के साथ आप यूज़ कर सकते हैं। ये टोटल मैनुअल है इसकी। तो उम्मीद करते हैं प्रोडक्ट आपको बहुत पसंद आएगी। प्राइस में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मैं आपसे जाना चाहूँगा। चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं हूँ आपको समाजी जहांगीर, आप देख रहे हैं अनबॉक्सिंग टैग गुरु।